आज मैं आप सभी लोगों को एक भूतिया होटल की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक छोटे से शहर में एक पुराना होटल था जो लगभग 50 साल से बंद पड़ा था। लोग कहते थे कि उस होटल में एक भूत रहता था जो लोगों को डराता था। एक रात एक लड़के संदीप ने उस होटल में जाने का फैसला किया। वह होटल के अंदर गया और उसने देखा कि होटल बहुत पुराना और जर्जर हो चुका था। संदीप ने सोचा कि यह होटल शायद किसी समय में बहुत अच्छा रहा होगा, लेकिन अब यह एक भूतिया जगह बन गया था। वह होटल के कमरों में घूमने लगा और उसने देखा कि हर कमरे में एक पुराना बिस्तर और एक अलमारी थी। लेकिन जब वह एक कमरे में गया तो उसने देखा कि उस कमरे में एक पुरानी डायरी पड़ी थी। डायरी में एक लड़की ने लिखा था कि वह इस होटल में रहती थी और उसे अजीब सी चीज़ दिखाई देती थी। लड़की ने लिखा था कि उसे लगता था कि होटल में कोई और भी रहता है जो उसे देखता रहता है। संदीप ने सोचा कि शायद किसी लड़की की कल्पना होगी, लेकिन जब उसने डायरी को और पढ़ा तो उसने देखा कि लड़की ने लिखा था कि उसे एक रात होटल से भागना पड़ा था। संदीप ने सोचा कि यह कहानी बहुत अजीब है, लेकिन जब उसने होटल से बाहर निकलने का फैसला किया तो उसने देखा कि दरवाज़ा बंद हो गया था। संदीप ने सोचा कि शायद हवा से दरवाज़ा बंद हुआ होगा, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो उसने देखा कि दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। अचानक संदीप ने सुना कि कोई उसके पीछे खड़ा है और उसकी तरफ देख रहा है। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसने उसी लड़की को देखा जिसने यह डायरी लिखी थी। क्या आप इस कहानी को सुनकर डर गए? यह कहानी आपको सोचने पर मजबूर करेगी। आखिर उस होटल में क्या रहस्य था? मैं अपनी कहानी को यहीं पर विराम देती हूँ।